अधिकांश खोज भूमि की सतह के नीचे हजारों वर्षों से दफन अजीब चीजों से संबंधित है। ये खोज किसी के लिए असामान्य और रहस्यमय लग सकती है, लेकिन ये सभी खोज शोधकर्ता के लिए वास्तव में अनमोल है, क्योंकि वो बहुमूल्य जानकारी को ले जा सकता है जो कि इस दुनिया में बहुत पहले से मौजूद कुछ अज्ञात जीवों को प्रकट करते हैं। इस वीडियो में रहस्यमय चीजों की अनदेखी छवियां हैं जो हाल ही में खोजी गई थी। आप इन विचित्र पंछियों, गुफाओं, मंदिरों और यहाँ तक कि रहस्यमय द्वार को देखकर चौंक जाएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि मैं ऐसा वीडियो रोज लेके आते रहूंगा। नंबर 1, मोआ बर्ड्स। ये पंछी उड़ान रहित पंछी है। 1500 के आसपास विलुप्त हो गए थे। शायद सबसे ज्यादा माओरी लोगों द्वारा शिकार किए जाने के कारण इन पंछियों को विलुप्त हो गए थे। इन पंछियों को न्यूजीलैंड में 20वीं शताब्दी में खोजा गया था, जब वैज्ञानिकों ने एक बड़ा पंजा पाया गया था जो सदियों से प्रकृति द्वारा अविश्वसनीय रूप से संरक्षित था। द टेम्पल कॉम्प्लेक्स ऑफ सक्सा ओमैन। प्राचीन मंदिर परिसर किसी भी मर्डर का उपयोग बिना किए गए सही पत्थर के पात्र के लिए जाना जाता है। मानो या न मानो, उस पत्थर को परिपूर्णता भी पत्थरों के बीच से कागज के एक पतले टुकड़े को गुजरने की अनुमति नहीं देती है। हजारों सालों पहले उन्हें इस तरह से पूर्णता के साथ कैसे बनाया गया था। गेट ऑफ द सन। सूर्य का द्वार बोलिविया में एक प्राचीन और रहस्यमय शहर टिग्वानुक में स्थित है। ऐसा कहा जाता है कि पहली सहस्राब्दी ईस्वी के दौरान यह उस विशाल साम्राज्य का केंद्र था। इस द्वार पर की गई नक्काशी को आज तक नष्ट नहीं किया जा सका है। कौन जानता है कि वो क्या पकड़ है। हो सकता है कि कुछ खगोलीय या ज्योतिषीय तथ्य। द लॉन्गयू केव्स। ये माना जाता है कि बलुआ और पत्थर का उपयोग करके हजारों लोग हाथों से इन गुफाओं को खोदने के शामिल थे। इसके अलावा इस बात पर कोई अन्य स्पष्टीकरण नहीं है कि उनका निर्माण किससे किया गया था, और इस प्रकार कई लोग इसे रहस्यमय मानते हैं। द अनफिनिश्ड ओबेलिस्क। अपने चौंका देने वाले आकार के कारण इस ओबेलिस्क ने महत्वपूर्ण खोजों की सूची में अपना रास्ता बना लिया। ओबेलिस्क को सीधे एक चट्टान के चेहरे से उकेरा जाना था, लेकिन इसे अधूरा छोड़ दिया गया क्योंकि ये निर्माण प्रक्रिया के दौरान दरार करना शुरू कर दिया था। तो दोस्तों, वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा तो लाइक जरूर करना और कमेंट में जरूर बताना, और चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि मैं ऐसा वीडियो रोज लेके आते रहूँगा।